गाइस हमारे पास फिर एक विलेज आई है महिंद्रा की, जो कि 4x4 है। इस गाड़ी में हमने पहले क्लच प्लेटें रिप्लेस की थी, ये फुली मॉडिफाइड गाड़ी है। अभी हमने दोबारा इसमें काम किया है, आपको बताते हैं क्या काम किया है। इसमें हमने ये डीजल पाइप रिप्लेस की, एक लीकेज थी, दोनों रिप्लेस किए। तो इसी तरह के जानकारी वाले वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच।